इंडिया वाले च्युइंगम चबा के टेबल के नीचे चिपकाते रह गए, वही इस औरत ने उसी चिपकी च्युइंगम से करोड़ों रुपए बना लिए। देखो ये है यूके की रहने वाली एना बुलेस, जिनको च्युइंगम चबाने का बहुत शौक था और वो इस चीज को नोटिस करते कि इनके एरिया में लोग आसपास च्युइंगम खा के इधर-उधर थूक देते थे, जिससे इनके एरिया में गंदगी बहुत ज्यादा हो रही थी। अब वो इस चीज को नोटिस करती जितनी भी च्युइंगम होती है सब सिंथेटिक रबर से बनी होती है, जो इसे आपके मुंह में घुलने से रोकती है। और सिर्फ इस चीज को देख के इन्हें इतना गजब का आइडिया आता है, पूरे शहर भर से इन्हीं च्युइंगम को इकट्ठा करके अपनी फैक्ट्रीज में ले आती है, जहाँ पे उन्हें अच्छे से श्रेड करके उनमें प्लास्टिक मिलाकर उनसे आज के समय में ऐसी पैलेट्स तैयार कर रही है, जिनसे ये आज के समय में महंगे फोन के कवर और जूते बनाकर उनको रीसेल करके हर साल करोड़ों रुपए बना रही है। शायद इसलिए कहते हैं बेचने को तो कुछ भी बिक जाएगा, बस दिमाग होना चाहिए।